ସର୍ଗସ ଅପଡେଟକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ନିବେଦିତା ବୁଲେଟିନ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ହେଲେ ପ୍ରଥମେ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ କରୋନା ଚିନ୍ତା ଆଜି ବସିବ ସର୍ବଦଳୀୟ ବୈଠକ ବିସିରେ ଯୋଗଦେବେ ବିଧାୟକ ହସ୍ପିଟାଲରେ ବେଡ୍ ଓ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ପ୍ରସଙ୍ଗ ନେଇ ହୋଇପାରେ ଆଲୋଚନା କରୋନା ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ନୂଆ ସଞ୍ଜୀବନୀ ଆଜି ବଜାରକୁ ଆସିବ ଡିଆର୍ଡିଓର 2 ଡିଜି ମେଡିସିନ୍ ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ମିଳିବ 10,000 ଡୋଜ୍ ଦେଶରେ କମୁଛି ପଜିଟିଭ୍ ହାର 13 ଦିନରେ ଜିପିଆର୍ରେ 8% ହ୍ରାସ ସେପଟେ ରାଜ୍ୟଗୁଡ଼ିକୁ ମାଗଣାରେ 20 କୋଟି ଟିକା ଦେଇସାରିଲେଣି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର 3 ଦିନରେ ମିଳିବ ଆଉ 51 ଲକ୍ଷ ଜୁନ୍ ଆରମ୍ଭରୁ ଧୀରେ ଧୀରେ କମିପାରେ ସଂକ୍ରମଣ ବିଶେଷଜ୍ଞଙ୍କ ମତ ଏଣିକି ଫୋକସ୍ରେ ରହୁ ଗାଁ ସଚେତନତା ଅଭାବରୁ ବଢ଼ୁଛି ମୃତ୍ୟୁହାର କୋଭିଡ୍ ନେଇ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ରହୁନି ସୂଚନା ଲ୍ୟାଣ୍ଡଫଲ୍ ପୂର୍ବରୁ ତାଣ୍ଡବ ରଚିଲାଣି ତାଉକତେ ଭାଙ୍ଗିଲାଣି ଘର ଉପୁଡ଼ିଲାଣି ଗଛ କାଲି ସକାଳେ ଛୁଇଁବ ଗୁଜରାଟ ଉପକୂଳ ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ବ୍ୟାପକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ସ୍ଥିତି ସମୀକ୍ଷା କଲେ କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଏବଂ ଆଜିଠୁ ଖୋଲିଲା କେଦାରନାଥ ଧାମ କବାଟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି କରିବେ ପ୍ରଥମ ପୂଜା କରୋନା କଟକଣା ପାଇଁ ଭକ୍ତଙ୍କ ଲାଗି ଦର୍ଶନ ପଥ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରକୁ କରୋନା ମୁକାବିଲା ନେଇ ଆଜି ବସିବ ସର୍ବଦଳୀୟ ବୈଠକ ରାଜ୍ୟରେ କରୋନା ସ୍ଥିତି ଗମ୍ଭୀର ହେଉଥିବା ବେଳେ ବିଧାୟକମାନଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା ପାଇଁ ବୈଠକ ଡାକିଛନ୍ତି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବିଧାନସଭା ସମ୍ମିଳନୀ କକ୍ଷରେ ବସିବ ଏହି ମିଟିଂ କୋଭିଡ୍ କଟକଣା ଭିତରେ ଲୋକସେବା ଭବନରୁ ବୈଠକରେ ଯୋଗଦେବେ ବିଧାୟକ ଓ ବିଭିନ୍ନ ଦଳର ମୁଖ୍ୟ ସଚେତକ ଯେଉଁମାନେ ନ ଆସିପାରିବେ ସେମାନେ ଭିଡ଼ିଓ କନ୍ଫରେନ୍ସିଂ ଜରିଆରେ ଯୋଗଦେବେ ଆଗକୁ କିପରି ଦକ୍ଷତାର ସହ କରୋନା ମହାମାରୀର ମୁକାବିଲା କରିହେବ ସେ ନେଇ ବୈଠକରେ ଆଲୋଚନା କରାଯିବା ସହ ବିଧାୟକମାନେ ନିଜ ନିଜର ମତ ରଖିବା ସହ ସରକାରଙ୍କୁ ପରାମର୍ଶ ଦେଇପାରିବେ ବୋଲି ସୂଚନା ମିଳିଛି ଆଜି ମାର୍କେଟକୁ ଆସିବ ଡିଆର୍ଡିଓ ଔଷଧ 2 ଡିଜି ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ 10,000 ଡୋଜ୍ ଲଞ୍ଚ କରାଯିବ ବୋଲି ଡିଆର୍ଡିଓ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଏହାର ଉତ୍ପାଦନ ଅଧିକ କରିବା ପାଇଁ କାମ ଚାଲିଥିବା ଡିଆର୍ଡିଓ ପକ୍ଷରୁ କୁହାଯାଇଛି ଏହି ଔଷଧ ଦ୍ୱାରା ଜଣେ ରୋଗୀ ଶୀଘ୍ର ସୁସ୍ଥ ହେବ ବୋଲି ଦାବି କରିଛି ଡିଆର୍ଡିଓ କରୋନାର ପ୍ରଥମ ଲହର ସମୟରେ ଏପ୍ରିଲ 2020ରେ ଆଇଏନ୍ଏମ୍ଏଏସ୍ ଡିଆର୍ଡିଓ ବୈଜ୍ଞାନିକମାନେ ପରୀକ୍ଷଣ କରିଥିଲେ ମେ 2020ରେ 2 ଡିଜିର ଦ୍ୱିତୀୟ କ୍ଲିନିକାଲ୍ ଟ୍ରାଏଲ୍ ପାଇଁ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଥିଲା ଫେଜ୍ 2ରେ 110 ଜଣ ରୋଗୀଙ୍କ ନିକଟରେ ଟ୍ରାଏଲ୍ ହୋଇଥିଲା ନଭେମ୍ବର 2020ରେ ତୃତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ କ୍ଲିନିକାଲ୍ ଟ୍ରାଏଲ୍ ପାଇଁ ଅନୁମତି ମିଳିଥିଲା 27ଟି କୋଭିଡ୍ ହସ୍ପିଟାଲରେ ମାର୍ଚ୍ଚ 2021 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 220 ରୋଗୀଙ୍କ ନିକଟରେ ପରୀକ୍ଷା କରାଯାଇଥିଲା ଶିଶୁଙ୍କ ଉପରେ ନଜର ରଖିବା ଲାଗି ଗଠନ ହେଲା କମିଟି ରାଜ୍ୟ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ପରିବାର କଲ୍ୟାଣ ବିଭାଗ ପକ୍ଷରୁ ଗଠନ କରାଯାଇଛି କମିଟି ଡିଏମ୍ଇଟିଙ୍କ ସହ କମିଟିରେ ରହିବେ 8 ସଦସ୍ୟ କମିଟିର ଆବାହକ ରହିବେ ପରିବାର କଲ୍ୟାଣ ବିଭାଗ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଶିଶୁଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣ ବଢ଼ୁଥିବାରୁ କମିଟି ଏହା ଉପରେ ତର୍ଜମା କରିବ 18ରୁ 44 ବର୍ଷ ବୟସର ବର୍ଗଙ୍କ କୋଭିଡ୍ ସୁରକ୍ଷା ନେଇ ମଧ୍ୟ 12 ଜଣିଆ କମିଟି ଗଠନ କରାଯାଇଛି ସେମାନେ ରାଜ୍ୟର ସବୁ କୋଭିଡ୍ ହସ୍ପିଟାଲରେ ରହିବ ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କକୁ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ କଲେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ସମସ୍ତ ସରକାରୀ ଓ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲରେ ରୋଗୀ ସମ୍ପର୍କୀୟଙ୍କୁ ଏହି ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ ଜରିଆରେ ସୂଚନା ମିଳିବ ଏହି ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ 24 ଘଣ୍ଟିଆ କାମ କରିବ ହେଲ୍ପ ଡେସ୍କ ଲାଗି ଟୋଲ୍ ଫ୍ରି ନମ୍ବର ଜାରି କରିବେ ସରକାର ଏତଦ୍ବ୍ୟତୀତ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଜରିଆରେ ମଧ୍ୟ ଯୋଗାଯୋଗ କରିହେବ
वेंटिलेटर कलाबजारी उपरे बिग एक्शन केउठी केते वेंटिलेटर रहिछि सने समीक्षा कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। राज्य गुड़िक वेंटिलेटर स्थापन और अव्यवहूत वेंटिलेटर उपरे गुरुत्व देबा को निर्देश देइछंती प्रधानमंत्री। सबु लोकों को जेमिति मिली पारिबो सुविधा से दिगरे पदक्षेप नियाजिबो बोली कहिछंती प्रधानमंत्री। वेंटिलेटर कलाबजारी उपरे बिग एक्शन कौठी केते वेंटिलेटर रही सेने समीक्षा कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। राज्य गुड़िक वेंटिलेटर स्थापन और अव्यवहूत वेंटिलेटर उपरे गुरुत्व देवा को निर्देश। सबु लोकों को जमीती मिल पार सुविधा से दिगरे नियाजिबो पदक्षेप। देश में वेंटिलेटर स्थिति नहीं समीक्षापी प्रधानमंत्री उच्चस्तरीय बैठक। राज्य गुड़िक वेंटिलेटर स्थापन और अव्यवहूत वेंटिलेटर उपरे गुरुत्व देवा को कहुई। यहसह तुरंत कार्यर ऑडिट करा जाय, आवश्यक पड़े स्वास्थ्य कर्मचारी को तालीम जोगाई दिया जाय बोली प्रधानमंत्री कहते। कोविड द्वितीय लहर वृद्धि होगा सह यह ग्रामांचल को विशेष भाव में प्रभावित कर ग्रामांचल गुड़िक अम्लजान जोगाण सुनिश्चित करने एक वितरण योजना प्रस्तुत होोर टू डोर परीक्षा वृद्धि उपर ध्यान दिया। भारत में कोविड विस्तार जांच करने टीकाकरण ड्राइव को आहरी वृद्धि करा उचित बोली विशेषज्ञ मैंने मत दे। सेपटे टीकाकरण ड्राइव को सफल करने राज्यगुड़िक आपस बुझाणा सह कार्य करने उचित बोली प्रधानमंत्री जोर देते। चलित बर्ष शेष सुधा 200 कोटी डोज उपलब्ध करा लक्ष्य रखा जाए। सेपटे बैठक में कंटेनमेंट जोन रणनीति उपर आलोचना करा जाए। कोविड परीक्षा को व्यापक करने तथा ग्रामांचल स्वास्थ्य सेवा अम्लजान जोगाण उपर ध्यान देवा प्रधानमंत्री विशेष गुरुत्व देवा निर्देश देते। ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस न्यूज। कटक नियाली रे बीजेपी कर्मी को आक्रमण। नियाली ब्लॉक रो कपासी गाँव में बीजेपी कर्मी को उपरे संघबद्ध भाव आक्रमण करा जाइतबा बळे दुई बीजेपी कर्मी आहत होइछन्ती। आहत दुई बीजेपी कर्मी दुर्गा प्रसाद लिंका और जीवन सेनापति बोली जना पड़िछि। नियाली ब्लॉक रो कपासी गाँव में मनरेगा योजना जेसीबी मशीन और ट्रैक्टर लगाई काम करथवा बळे दुई बीजेपी कर्मी यार फोटो उठाइतबा संदेह रे किछि लोक तांको उपरे आक्रमण करथिले। वर्तमान आहत दुई बीजेपी कर्मी नियाली गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र रे चिकित्सित होथवा बळे नियाली पुलिस घटना को गुरुतर सह नहीं अधिक तदंत चल। आम ग्राम को फेरुवा अवस्था किसी कम जाते फेरुवा अवस्था कपासी डिगी पोखरीटे से एनआरजेस कम को जेसीबी और ट्रैक्टर द्वारा खोल करते सेठे मटी जाम हो रोड ब्लक कर स्लो स्लो आठार कपासी ग्रामर किसी ग्रामवासी बंद आमको अटकई सेठे लुआ रड बेलचा और भारसा आमको आटाक कर मुंड पांचटा स्टिच पड़ी और मोर जी सहकर्मी जाते जन भी आक्रमण कर जेहेतु आमर ये बीजेपी पिला बीजेपी लोक अक्रोश मनोभाव रखी से कि लोक लुहा रड बाड़ी फारसा द्वारा आक्रमण कले ए विषय आम लिखित आकार थाना आईएसी को आम जनईचु आईएसी सार भी आमको प्रतिश्रुति जे दृढ़ कार्यानुष्ठान ने जदि दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण कर नगला तेल आम बाध्य नियाली बीजेपी तरफ बीजेपी तरफ गणधारणा देव। पिपिली रे रोगी सेवा ठप। कोरोना भली महामारी समय रे मध्यम मिलुनी स्वास्थ्य सेवा। पुरी जिला पिपिली अंतर्गत मंगलपुर गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र आसला एभली अभियोग। डाक्तरों सह एटी मेडिकल कर्मचारी भी अभाव रही जहाँ नहीं डाक्तरखाना को आसुवा रोगी असंतोष जाहिर कर गुरुतर रोगी को चिकित्सा एठार मिलूना जदि सीडीएफओ यह गुरुतर सह नहीं समस्या समाधान न करती तेज आगामी दिन में कंग्रेस मेडिकल ताला पक आंदोलन को ओल्ल चेतावनी। मुँ आसती ट्रिटमेंट हाँपाई कि ट्रिटमेंट आसा सिक्यूरी पे सिक्यूरी कौन डक्टर ही ये ना मुझे डक्टर ना मुझे डक्टर जाइए ना आम डक्टर कोविड बाहर डक्टर आसूना तब मुझे सी डीएम को फोन कली। सी डीएम कहते डक्टर नहाँ आम कौन करूँ मत कहते आप पिपिल पलातु पिपिल घर दूर आम आम निम्न लोक आम कहीं पिपिल जी देखूँ बर्तमान मेडिकल सन्ध्या सतटा बेल ठार डाक्तर कहीं नर्स कहीं ना फार्मासीस्ट कहीं ना जहाँ सिक्यूरी कह कथा
पेसेंट आसिक फेरिकी जी ये पाखे जो प्राइवेट क्लिनिक अच्छे से तीन सौ जगार मागणा जगार 300-400 लेखे खर्च करके भल हो आसवे जातीय राजपथ कड़े 316 जातीय राजपथ कड़े डाक्तरखाना होती सन्ध्या बेले 7-8 बेले डाक्तर ना यू बड़ी दुर्भाग्य आउ कौन बर्तमान ये रोगी आसला बेलू रोगी कह कथा जे एटी डाक्तर कहीं ना मेडिकल अफसर को पचार मेडिकल अफसर कौन दीज डाक्तर कोविड पजिट जदि दीज डाक्तर कोविड पजिट हठात होगले हठात आरेजमेंट करहनी तेल कौन दी दीज डाक्तर को यू डेपुटेसन जो ड्यूटी कराई सेटल कराई नाइट आउ डे दुटा जाक चली हठात कहीं दीज डाक्तर को बदली कराला यू दीज डाक्तर को काढ़ी निगला फल आज ये समस्या उपजिला ना कहीं ये समस्या देखिबा परवर्ती खबर बढ़ला श्रीमंदिर कटकड़ा पुणी जग्गा दर्शन वंचित रहिबे भक्त जून 15 तारीख जाए भक्त को श्रीमंदिर प्रवेश उपरे कटकड़ा लगा जाइछि। कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी ए कटकड़ा को वृद्धि करा जाइछि। कोविड स्थिति को नहीं श्रीमंदिर और जिला प्रशासन पक्षरु करा जाइतिबा समीक्षा बैठक रे ए निष्पत्ति लिया जाइछि। खाली भक्त दर्शन को बंद करा जाइ नाही बरम सब सेवायत को मध्य मंदिर भितर को अनुमति दिया जिबो नाही। सीमित सेवायत को नहीं श्री नीतिकांति जारी रहिबो बोली श्रीमंदिर प्रशासन पक्षरु कुआ जाइछि। माड़ी आसुची सामुद्रिक झड़ तौकते यार प्रभाव में केरल कर्णाटक गोआ लाक्षाद्वीप महाराष्ट्र गुजरात में प्रबल वर्षा सह घंटा प्रति पवन रेग 140-160 किलोमीटर रणिपाग विभाग पक्ष सूचना दी जाए। तौकतेर मुकबिला एनडीआरएफ टीम संपूर्ण प्रस्तुत रही कहवा वायुसेना को आलर्ट कर एनडीआरएफ डीजी एस एन प्रधान। भयंकर अति भयंकर सामुद्रिक झड़ तौकते तौकते प्रभाव में ताश पर भांगी पड़ू तीन महला घर तो आउ के लता पर तले गड़ू बड़ बड़ गछ बात्या प्रभाव में वर्षा और पवन रे लोके भयभीत अथल समुद्र सुसु गर्जन करी माड़ी आसुची स्थल भाग को सते जमी सबकि गिदेव तौकते तोफान प्रभाव केरल कर्णाटक गोवा लाक्षाद्वीप महाराष्ट्र और गुजरात उपरे पड़िबो बोली कहिछि पाणीपाग विभाग। 18 तारीख सकाळे गुजरात रे लैंडफॉल करिबो तौकते तेबे एने कोन कहिछंती आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र सुनंतु सचिव श्री साथे मानी बबाड़ी सचिव साथे आपणे अहींया मुलाकात लीधी छे। मांगरोल अने जे बंदर विस्तार छे अने जेटला पण नीचाणवाळा विस्तारो छे आनी बधी मुलाकात लीधी छे। इवेक्युएशन नी कामगीरी आपणे स्टार्ट करी छे दरेक जग्याओ आप जोई शको छो एवा जे मल्टीपर्पज साइक्लोन शेल्टर जे उभा करवामां आवेल छे तो आनी त्यां साइक्लोन शेल्टर्स आपणे राख्या छे साथे साथे जे सेफ स्कूलना स्ट्रक्चर छे समाजनी वाड़ीओ छे अने गणीने आपणे लोकोने शिफ्टिंग करवानी जे प्रोसिजर छे ए चालू छे। आज रात सुधी में आपणे जेटला पण नजीक नीचाणवाळा जे विस्तारो छे एना एमां जे रहेता लोकोने शिफ्ट करवानी गणतरी आपणे छे। सेपटे बात्या मुकाबला पाई एनडीआरएफ टीम समस्त जगार नियोजित होइतिबा बेले वायुसेना को मध्य आलर्ट रहिछि। बात्या को नहीं एनडीआरएफ संपूर्ण प्रस्तुत रही कहते एनडीआरएफ डीजी एसएन प्रधान। जो मेन इंपैक्ट स्टेट है वो गुजरात ही रहेगा और गुजरात में ही मैक्सिमम इंपैक्ट होने की संभावना है, इसीलिए 50 से ज्यादा टीमें 100 से ज्यादा टीमें पूरे 5 या 6 राज्यों में लगाई गई थी। उसका लगभग आधा हिस्सा जो है गुजरात में इसलिए लगाया गया है क्योंकि इम्पैक्ट स्टेट वही है, क्योंकि साइक्लोन का जो इम्पैक्ट है वो मुख्यतः आईएमडी के प्रेडिक्शन के हिसाब से गुजरात में होगा। गुजरात में 24 टी एनडीआरएफ टीम नियोजित होगा सह बाहर राज्य 13 टीम पहुंची तो कते को नहीं गृहमंत्री अमित शाह गुजरात महाराष्ट्र मुख्यमंत्री उच्चस्तरीय बैठक कर गुजरात में तलिया अंचल लोक स्थानातर कर समुद्र कूलिया लोक निरापद स्थान को स्थानांतरित कर भारतीय इस्पात जगतर माराथन ऑक्सीजन उत्पादन केन्द्र निर्देश परे बढ़ागला अधिक उत्पादन क्षमता तेज 4000 मेट्रिक टन उपरे हेउची मेडिकल ऑक्सीजन उत्पादन देश में कोरोना महामारी लड़ई में आगे रही इस्पात जगत सेपटे केवल ऑक्सीजन वेंटिलेटर बेड तथा मेडिकल भित्तिमि नुहे बर मेडिसिन एवं वैक्सीन उत्पादन और जोगाण को सर्वाधिक गुरुत्व दि जाऊँगी केन्द्र पेट्रोलियम मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। भारतीय इस्पात जगतर माराथन ऑक्सीजन उत्पादन केन्द्र निर्देश परे बढ़ागला अधिक उत्पादन क्षमता 4000 मेट्रिक टन उपरे हेउची मेडिकल ऑक्सीजन उत्पादन
देशरे कोरोना महामारी लड़ाई रे आगरे रहिछि इस्पात जगत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को निर्देश परे बढ़िछि उत्पादन इस्पात कारखाना गुड़ी करे ऑक्सीजन रो गत एक मास मध्यरे तीन गुणा बढ़िछि उत्पादन क्षमता। सूचना अनुसार देशरे कोविड 19 रो सेकंड वेव आरंभ रे मात्र 1000 मेट्रिक टन ऑक्सीजन उत्पादन करा जाउतला, जहां 14 अप्रैल ले मात्र 1507 मेट्रिक टन थिला। यहां परे यहां को वृद्धि करा जाय मात्र 10 दिन रे 3650 उपरे मेट्रिक टन ऑक्सीजन प्रत्येक दिन उत्पादन करि पारिछि इस्पात संस्था। एवं गत मे 12 रो तथ्य अनुसार देशरे 4287 मेट्रिक टन रो ऑक्सीजन उत्पादन करि नॉनस्टॉप जोगाण करूछि विभिन्न राज्य रो मेडिकल गुडीकु। सेपटे केन्द्र पेट्रोलियम मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान का बैठक पर इस्पात एवं पेट्रोलियम शिल्प एकत्रित हो भारत को कोविड 19 महामारी रो मुकाबला करिबारे सहाय्य करबाकु समस्त प्रयास करुछंती। हरियाणा पानीपत ठारे रिफाइनरी पक्षरु बृहत कोविड हॉस्पिटल रो लोकार्पण अवसर यह कहिछंती केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। पानीपत रिफाइनरी रो 500 शय्या विशिष्ट बृहत कोविड हॉस्पिटल को मागणार ऑक्सीजन जोगाइब इंडियन ऑयल। हॉस्पिटल रे व्यवस्थित प्रत्येक शय्या को पानीपत रिफाइनरी रु 15 मेट्रिक टन ऑक्सीजन जोगाजिबो। रिफाइनरी रो एमईजी प्लांट सह संयोग होइतबा स्टील पाइपलाइन सहाय्य रे जोगाजिबो ऑक्सीजन। एही हॉस्पिटल कोविड रोगी को जरूरीकालीन सेवा जोगाइ पारे सहायक हेबो। प्रधानमंत्री को नेतृत्व रे ऑक्सीजन वेंटिलेटर बेड सह मेडिसिन एवं वैक्सीनेशन को दिया जाउछि गुरुत्व। तबे वर्तमान समय रे विदेश रु भारत सरकार को द्वारा 13000 मेट्रिक टन ऑक्सीजन आमदानी करा जाउछि। उपसागरीय देश समूह तथा आबुधाबी कुवैत कतार बहरीन साउदी अरब ओमान रु देश को लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन आसुछि। केवल ऑक्सीजन वेंटिलेटर बेड तथा मेडिकल भित्तिभूमि नुहे बरं मेडिसिन एवं वैक्सीन उत्पादन और जोगाण को सर्वाधिक गुरुत्व दिया जाउछि बोली कहिछंती धर्मेन्द्र। ब्यूरो रिपोर्ट अगस न्यूज। कोरोनार नुआ स्ट्रेन उपरे प्रभावी कोवैक्सिन भारत एवं ब्रिटेन ने देखा जाउतबा नुआ स्ट्रेन उपरे मध्य प्रभावी कोवैक्सिन भारत बायोटेक पक्षरु ए दाबी करा जायछि। कोरोनार द्वितीय लहर चारियाडे तांडव रचुछि आ एहारे भितरे भारत बायोटेक कोरोनार वैक्सीन कोवैक्सिन को नै बड़ दाबी करिछि। कंपनीर दाबी भारत एवं ब्रिटेन ने देखा देउतबा कोरोनार नुआ वेरिएंट उपरे मध्य एहा बेस प्रभावी। भारत बायोटेक रो सह संस्थापक सुचित्रा इल्ला ट्वीट करी कहिछन्ते कोवैक्सिन को पुणि थरे अंतरराष्ट्रीय स्तर रे परिचय मिलिछे। सुचित्रा कहिछन्ति मेडिकल जर्नल रे प्रकाशित रिपोर्ट रे कोरोना रो सब वेरिएंट सह लड़ी पारे सफल कोवैक्सिन। सूचना योग्य जे भारत रो मंजूरी मिलितबा 3 टीका मध्यरु कोवैक्सिन गोटिए जाको हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक द्वारा प्रस्तुत करा जाउछे। निराशा भितर आशा देशे कबुची पॉजिटिव हार 13 दिन रे पॉजिटिव हार रे 8% ह्रास। स्वास्थ्य मंत्रालय रिपोर्ट कहुची जे देशे कमुची कोरोना। सेपटे राज्य गुड़ी को 20 कोटी टीका दे सारी केन्द्र सरकार। सेपटे आगामी 3 दिन रे 51 लक्ष टीका जोगाइ देबे केन्द्र सरकार। निराशा भितर आशा देशे कमुची पॉजिटिविटी हार 13 दिन रे पॉजिटिविटी हार रे 8% ह्रास। मे 3 रे डीपीआर 24.47%, मे 16 रे डीपीआर 16.98%। स्वास्थ्य मंत्रालय रिपोर्ट कहुछि कमुछि कोरोना ग्राफ। देश रे प्रतिदिन सामना को आसुछि कोरोना रो नुआ नुआ कहानी। आत्मीय को हराई दुख जंत्रणा रे भांगी पडुछंती लोके। एपरि दुसमय रे देश रे संक्रमण हार कमिबा नुआ आशा देखाइछे। गत मे 3 तारिख रे देश रे 368147 केस चिन्हट होइथिला। मे 16 रे 318458 जन आक्रांत चिन्हट होइछन्ते। मे 3 रे देश रे पॉजिटिविटी रेट थिला 24.47%। एबे एही हार कमी मे 16 रे 16.98% कु खसी आसीथिबा केन्द्र स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षरु कहा जाइछे। देशरे 362437 आरोग्य मामला सह सुस्थक संख्या 2,07,95,335 रे पहुंची छे। सेबडे देशरे चलितबा विश्वर सबुठु बड़ टीकाकरण अभियान रे वर्तमान सुधा राज्यगुड़ी को 20 कोटी टीका दे सारी केन्द्र सरकार। राज्यगुड़ी को पाखरे एबे 1,85,00,000 वैक्सीन बलका रही छे। आउ यहारि भितरे आगामी 3 दिन मध्यरे आहुरी 51 लक्ष टीका जोगाइबे केन्द्र सरकार, जहां वैक्सीनेशन ड्राइव को अधिक बल जोगाइबो। ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस न्यूज।
આસવા પરવર્તી ખબર કો કોંગ્રેસ રાજ્યસભા સાંસદ રાજીવ સાતવકરનો મૃત્યુ કોરોનારે સંક્રમિત હોઈ સે ચિકિત્સાધીન અવસ્થારે થવા બળે મૃત્યુ હોઈતબા સૂચના મળી છે। 46 વર્ષીય રાજીવ 22 એપ્રિલ રે પોઝિટિવ ચિહ્નટ હોઈતલે સ્વાસ્થ્ય અવસ્થા બિગડીબારુ તાંકો તુરંત હોસ્પિટલલે ભર્તી કરા જઈતલા। કોંગ્રેસ સાંસદ રાહુલ ગાંધી ટ્વીટ કરી દુઃખ પ્રકાશ કરીબા સહ નિચર જણે ઉત્તમ બંધુંકુ હરાઈતબા કહીછંતિ। 2020 એપ્રિલરે તાંકુ રાજ્યસભા સાંસદ ભાવે ચયન કરા જઈતલા। 2014 રે હિંગોલી લોકસભા આસનરુ વિજેતા હોઈતબા રાજીવ 2014 પર્યંત જુબ કોંગ્રેસર અધ્યક્ષ રહીતલે। सुवर्णपुर सरकारी शिशुगृह में पशिला कोरोना शिशुगृह पांच जन अंतेवासी कोरोना पॉजिटिव चिन्हट होती दुई जन लक्षण थे तीन जन कौन लक्षण ना संक्रमित मानू संगरोधे रखी समस्त स्वास्थ्यावस्था भल अच्छी डाक्तरी टीम द्वारा नियमित स्वास्थ्य जांच होता जिला शिशु मंगल कमिटी अध्यक्ष हिमांशु भूषण नायक। कटक एसीबी कोविड हॉस्पिटल सम्मुखें लोकों तुम्ल कांड कोरोना रोगी संपर्कों उत्तेजना रोगी संपर्क को बाहर कर दिया परिरोध में कोविड वार्ड सम्मुखें धारण में बसिले संपर्क पूर्व गुरुतर रोगी को साय करने जड़े संपर्क को आटेडाट भाव में जवाई अनुमति आज हठात समस्त को बाहर कर दिया कारण लोके विरोध कर धारण में बसी मेडिकाल परिसर में वर्तमान उत्तेजना प्रकाश पाई कोरोना काल में यह दृश्य वर्तमान समस्त को चिंतार पकड़ तेज समय सरी बुलेटिन को सर अधिक अपडेट देखु अर्गस न्यूज नमस्कार।